हेलो दोस्तों, अमरीश 11 टेक चैनल में आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं थर्मोस्टेट के बारे में आज मैं बताऊंगा। इस वीडियो में बहुत ही बारीकियों से आज मैं बताऊंगा थर्मोस्टेट के अंदर क्या कौन कौन से भाग लगे होते हैं और थर्मोस्टेट काम कैसे करता है। थर्मोस्टेट रेफ्रिजरेटर का हो या तो एयर कंडीशनर का हो। थर्मोस्टेट एक कंट्रोल स्विच है जो कि हमारे टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, जो कि हमारे एयर कंडीशनर में लगा होता है और रेफ्रिजरेटर में लगा होता है, वाटर कूलर में लगा होता है। ऐसे ऐसे मशीनों में जो जिसमें टेम्परेचर को कंट्रोल करना होता है, ऐसे मशीन में थर्मोस्टेट लगा होता है। और ये हमारे एक दोस्त ने कमेंट कर पूछा है, इमाम कासिम ने पूछा है कि थर्मोस्टेट के बारे में बताइए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बहुत मेहनत किया हूँ, बहुत मेहनत करके इस वीडियो को बनाया हूँ। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में बहुत ही बारीकियों से थर्मोस्टेट के बारे में बताया हूँ कि थर्मोस्टेट में कौन से पार्ट लगे होते हैं और थर्मोस्टेट काम कैसे करता है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों, अब मैं बताना चाहूँगा, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अमरीश 11 टेक चैनल को नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, ये हमारा है थर्मोस्टेट। आज इसे हम बारीकी से समझेंगे कि इस काम कैसे करता है। ये इसके अंदर के पार्ट हैं जो लगे हुए हैं थर्मोस्टेट के अंदर, जो लगे होते हैं, चाहे वो एयर कंडीशनर का थर्मोस्टेट हो या तो रेफ्रिजरेटर का थर्मोस्टेट हो या तो वाटर कूलर का थर्मोस्टेट हो, सारे मशीन में थर्मोस्टेट लगे होते हैं। ये थर्मोस्टेट हमारा काम करता है, ये कंट्रोल डिवाइस होता है ये के जो कि हमारे टेम्परेचर को कंट्रोल करता है थर्मोस्टेट। आज इसे हम बारीकी से समझेंगे कि काम कैसे करता है। मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, उसके बाद मैं उसको डिटेल्स में बताता हूँ क्या है ये, काम कैसे करता है। अब देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा, ये हमारा देख रहे हैं जो कि थर्मोस्टेट का टेल होता है। ये थर्मोस्टेट का टेल होता है जो उसमें लगा होता है थर्मोस्टेट में, गोल गोल करके होता है, या तो जो हमारे फ्रीजर में अटैच करते हैं इसको। यही है कि कंट्रोल करता है। मैं इसको लास्ट में बताता हूँ कैसे। और ये हमारा है कॉन्टेक्टर, आप देख सकते हैं, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। ये हमारा कॉन्टेक्टर है, 2 पॉइंट होते हैं कॉन्टेक्टर के, जो कि हमारा कंप्रेसर कभी बंद होता है कभी स्टार्ट होता है, तो यही काम करता है कॉन्टेक्टर। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों कॉन्टेक्टर हैं। मैं इसको भी बाद में बताता हूँ कि कैसे काम कैसे करता है, लेकिन आपको पहले पार्ट के नाम बता दे रहा हूँ। ये हमारा स्प्रिंग है जो कि हमारे नोब के साथ ये अटैच होता है, कनेक्ट रहता है नोब के साथ में स्प्रिंग। आप थर्मोस्टेट कभी ध्यान से देखिए, जो नोब लगा होता है उसके नीचे पतला सा स्प्रिंग लगा होता है। तो इस स्प्रिंग क्या काम करता है वो भी मैं बताता हूँ। ये हमारा आउटपुट है जो कि 2 पॉइंट होते हैं, एक ये हमारा रहा एक इन और ये रहा आउटपुट, जो कि एक तरफ से सप्लाई देते हैं और दूसरी तरफ से निकलता है। सीरीज में होता है इसका सप्लाई। तो इस तरह से एक यहाँ से हम इसे इन की सप्लाई देंगे और यहाँ से हम आउटपुट निकालेंगे। तो इस तरह से होता है। अब देखिए, यहाँ पे मेन चीज़ होता है, यहाँ पे जो वेलोज लगा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, इसलिए वेलोज, यहाँ पे वेलोज लगा हुआ है। अब ये काम कैसे करता है, ये हमारा नॉब है जो कि हम रेंज को सेट करते हैं टेम्परेचर पे, किसी भी टेम्परेचर पे सेट करते हैं, तो ये हमारा नॉब है। मैं आपको हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ। और ये हमारा डिस्क है जो कि नॉब के अंदर लगा होता है स्प्रिंग के साथ में। अब और ये हमारा, ये देख सकते हैं, ये लंबा वाला ये लीवर है, ये लीवर है। इसको मैं बताता हूँ कैसे काम करता है। और ये हमारा पूरा बॉडी है, पूरा थर्मोस्टेट का बॉडी। शायद कुछ लोग ये थर्मोस्टेट जो लोग नहीं देखे हैं उन्हें केवल दिखाई देता है रेफ्रिजरेटर में ये नॉब दिखाई देता है बस। लेकिन जो लोग ये काम किए हैं, जो लोग जानते हैं, उन्हें इस थर्मोस्टेट को देखा होगा, थर्मोस्टेट का बॉडी कैसा होता है।
मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप, इस तरह से थर्मोस्टेट का बॉडी होता है। तो अब ये काम कैसे करता है देखिए, ये हमारे फ्रीजर में अटैच होता है टेल, जो कि थर्मोस्टेट का टेल होता है। उसके अंदर सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस डला होता है, जो कि लिक्विड के रूप में होता है। सल्फ़र डाइऑक्साइड गैस होता है वो टेल के अंदर जो पड़ा होता है। अब ये सल्फ़र डाइऑक्साइड क्या होता है कि जब गर्मी पाता है, गर्म में आकर उसके अंदर का गैस फैलता है, और ठंड में आकर जब ठंड पाता है, ठंडा होता है जब, यानी जब फ्रीज़र हमारा कूलिंग करता है तो ठंडा होता है वहाँ पे, तो इसके साथ में ये टेल भी ठंडा होता है। तो इसके अंदर सल्फ़र डाइऑक्साइड सिकुड़ता है। इस सल्फ़र डाइऑक्साइड जब सिकुड़ता है तो उसके साथ में ये बेलोज है, इसको धक्का मारता है। इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे बना हुआ है लीवर। जब ये सिकुड़ता है तो वापस खींचता है ये। आप देख सकते हैं, ये मैं हाईलाइट करके समझा रहा हूँ अच्छे से, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए ताकि आप अच्छे से थर्मोस्टेट का कार्य जो कैसे काम करता है अच्छे से आप समझ जाएं। तो ये टेल में जब गैस जब ठंडा होता है, यानी कि जब हम जिस रेंज पे, जैसे हम सेट किए हुए हैं 7 या 6 पे या 5 पे, जब ज़्यादा ठंडा होता है तो इसमें पड़ा हुआ गैस सिकुड़ता है। जब सिकुड़ता है तो ये हमारा बेलोज पीछे की तरफ खिसकता है, यानी कि अभी तो हमारा कंप्रेसर चल रहा है। ये दोनों पॉइंट अटैच हैं आपस में अटैच होगा तभी कंप्रेसर चलेगा। अब ये जब ठंडा पाएगा तो ये हमारा बेलोज इस तरफ भागेगा, आप देख सकते हैं ये छोटा सा एक पहिया की तरह लगा हुआ है। जब बेलोज पीछे की तरफ भागेगा ठंडा पाकर, तो ये हमारे कांटेक्ट पॉइंट छूट जाएंगे, जिससे हमारा क्या होगा, हमारा कंप्रेसर बंद हो जाएगा। जब कांटेक्ट पॉइंट छूटेंगे तो जाहिर सी बात है कि एक तरफ से यहाँ से न्यूट्रल जा रहा है और एक तरफ से इनपुट सप्लाई जा रहा है और एक तरफ से आउटपुट यहाँ से निकल रहा है। दोनों पॉइंट जब जॉइंट होंगे तो हमारा कंप्रेसर चलेगा। अब कंप्रेसर के रनिंग में देंगे या तो कॉमन में देंगे, एक सप्लाई देते हैं यहाँ से थर्मोस्टेट से निकाल करके, कॉमन में देते हैं या तो कंप्रेसर के रनिंग में देते हैं। अब यहाँ से उसके बाद जब आप देखिए, जब कंप्रेसर हमारा बंद हो गया तो एयर कंडीशनर हो तो रूम में फिर गर्मी होने लगेगा। जब धीरे धीरे गर्मी होगा तो इसमें पड़ा हुआ सल्फ़र डाइऑक्साइड फैलेगा, क्योंकि इसमें इसलिए सल्फ़र डाइऑक्साइड पड़ा हुआ होता है कि ठंड में आकर सिकुड़े और गर्मी में आकर फैले, इसलिए इसमें सल्फ़र डाइऑक्साइड पड़ा होता है। और उसी के साथ में ये हमारा बेलोज आप देख सकते हैं, बेलोज भी सिकुड़ता है और फैलता है, इसलिए इस बेलोज के इस तरह से मेंटेन किया गया है थर्मोस्टेट को। तो हमारा बेलोज जब हमारा एयर कंडीशनर जब बंद होगा, रूम में जब गर्मी होने लगेगा तो उसके साथ में ये बेलोज हमारा फैलने लगेगा, गर्म पाकर हमारा बेलोज फैलने लगेगा। जब फैलेगा तो ये क्या करेगा कि ये इधर आप देख सकते हैं, यहाँ से धक्का मारेगा बेलोज। यहाँ से देखिए बेलोज जा रहा है, धक्का मार रहा है इसको। फिर से आप कट कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे छोटा सा पहिया लगा हुआ है, पहिया जैसा, ये बेलोज हमारा धक्का मार रहा है। और उसके बाद यहाँ पे जो लगे हुए हैं लीवर फिर धक्का मार के यहाँ पे कांटेक्ट पॉइंट जो देख रहे हैं छूटा हुआ है, यहाँ पे दोनों कांटेक्ट पॉइंट मिल जाएंगे। जब बेलोज धक्का मारेगा तो स्प्रिंग लगा हुआ है, स्प्रिंग भी काम करता है इसी तरह से कि बेलोज जब धक्का मारेगा इधर से तो स्प्रिंग थोड़ा सा सिकुड़ेगा, उसके बाद यहाँ के कांटेक्ट पॉइंट मिल जाएंगे आपस में मिल जाएंगे तो हमारा कंप्रेसर फिर स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद जिस टेम्परेचर पे आप इस रेंज को सेट किए हुए हैं वहाँ पहुँचने के बाद जब ठंडा हो जाएगा और ये हमारा टेल में पड़ा हुआ गैस सल्फ़र डाइऑक्साइड, इसको जब पता चल जाएगा कि अभी ठंडा हो गया है तो इसमें पड़ा हुआ सल्फ़र डाइऑक्साइड फिर जब ठंडा ज़्यादा हो जाएगा तो ये सिकुड़ते जब ज़्यादा सिकुड़ेगा तो यहाँ का बेलोज फिर वापस क्या करेगा,
फिर वापस खींचना शुरू कर देगा। पहले तो यहाँ से इधर गया है, धक्का मार के फिर यहाँ पे कांटेक्ट पॉइंट जॉइंट हुआ है। अब ये वापस क्या करेगा कि इस साइड में भागेगा बेलोज, क्योंकि अब इसमें टेल में पड़ा हुआ गैस सिकुड़ रहा है, तो बेलोज भी वापस आएगा यहाँ से, तो कांटेक्ट पॉइंट यहाँ से छूट जाएंगे, तो कंप्रेसर हमारा फिर से बंद हो जाएगा। तो इस तरह से काम करता है हमारा थर्मोस्टेट। मैं इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत किया हूँ, ये डायग्राम में बनाया हूँ बहुत मेहनत करके, इसलिए अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियो को लाइक कर दें, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, बहुत मेहनत किया हूँ इस वीडियो को बनाने के लिए। अगर इसके बाद भी कोई क्वेश्चन है आपकी समझ में नहीं आया हो, आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर देने की कोशिश करूँगा।